الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد سيرة النبي کی ابتدائی جو مراحل تھے وہ ہم نے ذکر کیے تھے اور آج کے اس سیشن میں آپ حضرات کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات پر بات ہوگی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت ساری خصوصیات ہیں, خصائص ہیں, اور انہیں نبی کے خصائص کہا جاتا ہے یا نبی کی خصوصیات کہا جاتا ہے. نبی کی خصوصیات کا, خصائص کا احاطہ کرنا تو بہت مشکل امر ہے, لیکن چند باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جامع کلمات عطا فرمائے تھے. جامع کلمات سے مراد یہ ہے کہ جامع ترین باتیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایک بات کہتے, ایک حدیث بیان فرماتے تو اس ایک حدیث کے کئی ایک معانی اور مفاہیم ہوتے تھے. اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے کو جامع کلمات عطا ہوئے, یعنی جامع ترین کلمات. آپ ایک حدیث بیان کرتے اس ایک حدیث میں بے شمار مسائل ہیں, اس ایک حدیث میں بے شمار فقہ موجود ہوتی ہے. تو اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعطیت جوامع الکلم, کہ جوامع الکلم مجھے عطا ہوئے ہیں. یہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا خاصہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے, خصائص میں سے ایک خاصہ یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو روب اور دبدبہ عطا فرمایا تھا. ایک مہینے کی مسافت کا, مسیرت شہرن, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دشمن ہوتا وہ ایک مہینے کی مسافت پر ہوتا, تو ایک مہینے کی مسافت پر پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا روب اور دبدبہ اس پر غالب ہو جاتا, وہ آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرتا تھا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خصائص ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خصائص میں سے ایک خاصہ یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور آپ کی امت کے لیے تمام زمین کو مسجد اور طہور, طہارت کا ذریعہ بنا دیا. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمام زمین میرے لیے مسجد ہے, سجدہ کرنے کی جگہ ہے, عبادت کرنے کی جگہ ہے, اور طہارت پاکیزگی حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. اگر نماز کا ٹائم ہو جائے اور انسان مومن جہاں بھی ہے وہاں اگر پانی میسر نہیں ہے, پانی موجود نہیں ہے, تو زمین سے تیمم کر کے, پاک مٹی کا تیمم کر کے وہ نماز وہاں ادا کر لیں تو اس کی نماز ہو جائے گی. لہذا تمام زمین میرے لیے مسجد ہے, سجدہ کرنے کی جگہ ہے, اور طہارت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خصائص میں سے ایک خاصہ یہ بھی ہے
फरमाया उहिल्लत लियल गनाइम, गनाइम गनीमत के माल को कहते हैं कि जंग जंग के बाद, गजवा के बाद जो माल जो है वो मिलते हैं, जो माल इकट्ठा किया जाता है उसे गनीमत का माल कहते हैं। ये गनीमत का माल साबका लोगों के लिए या साबका शरीयतों के लिए, साबका शरीयतों के अंदर गनीमत का माल हलाल नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरे लिए और मेरी उम्मत के लिए गनीमत का माल हलाल है। उहिल्लत लियल गनाइम के गजवात के बाद, जंगों के बाद कुफार से जो माल मिलता है इकट्ठा किया जाता है, फरमाया कि वो मेरे लिए और मेरी उम्मत के लिए हलाल है। ये भी हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसाइस में से है, खसूसियात में से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसाइस में से एक खासा ये भी है, फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे शफाअत कुबरा का हक अता किया है। शफाअत उज़्मा भी इसको कहते हैं, शफाअत उज़्मा या शफाअत कुबरा, यानी बड़ी सफारिश। क़यामत के दिन कोई नबी सफारिश नहीं करेगा, हजरत आदम है हूँ या हजरत नूह अलैहिस्सलाम या हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह या हजरत मूसा कलीमुल्लाह या हजरत ईसा रूहुल्लाह, ये तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम अपनी अपनी उम्मतों को और तमाम इंसानियत को आखिरी पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भेजेंगे। और नबी अलैहिस्सलाम हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानियत के हक में सफारिश करेंगे और सजदा रेज हो जाएंगे और लंबा सजदा करेंगे, तो अल्लाह तबारक व ताला फरमाएंगे इरफा रअसका, ऐ मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम अपना सर उठाइए, सल तो अता, आप सवाल कीजिए आपको अता किया जाएगा, आप मांगिए आपको मिलेगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानियत के हक में सफारिश करेंगे और आपकी सफारिश को कबूल कर लिया जाएगा। तो फरमाया कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला मुझे शफाअत कुबरा का हक अता फरमाएंगे। इससे मालूम यह हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ खसूसियात ऐसी हैं जिनका ताल्लुक आखरत के साथ है, आखरत के साथ, आखरत में क़यामत के दिन अल्लाह ताला आपको शफाअत कुबरा का हक अता फरमाएंगे। और इसी तरह हम्द का झंडा क़यामत के दिन अल्लाह ताला आपको अता फरमाएंगे और तमाम इंसानियत हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों के नीचे होगी, लिवाउल हम्द, हम्द के झंडे के नीचे होगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने मुझे क़यामत के दिन हौज़े कौसर अता फरमाई है, जो अल्लाह ताला ने हौज किसी और नबी को अता नहीं किया। हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दिन हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे हुए थे कि अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऊंघ तारी हो गई, ऊंघ गालिब हो गई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हुए तो आपके आपकी पिशानी मुबारक के ऊपर पसीना था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे हौज अता, अल्लाह ताला ने मुझे कौसर अता की है। इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्न शानियका हुवल अबतर। सूरह कौसर की तिलावत फरमाई
और आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे कौसर अता की है। फिर सहाबा किराम से पूछा, हल तदरून, क्या तुम जानते हो कि कौसर क्या चीज है? सहाबा किराम ने फरमाया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें इल्म नहीं कि कौसर क्या चीज है। अल्लाह व रसूलहु आलम, अल्लाह उसका रसूल बेहतर जानते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो जन्नत की एक नहर है जो अल्लाह ताला ने मुझे अता फरमाई है। मुझसे पहले अल्लाह ताला ने किसी नबी और रसूल को अल्लाह ने वो नहर अता नहीं की। इन्ना आतैना कल कौसर। फिर फरमाया कि मेरी उम्मत का जो शख्स एक मर्तबा पानी का घूंट पी लेगा हौज से, कौसर से, उस नहर से, वो कभी प्यासा नहीं होगा। लम यज़मा आबादा, कभी वो प्यासा नहीं होगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हौज कौसर के जो बर्तन हैं वो आसमान के सितारों से भी ज्यादा हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हौज कौसर का पानी मीठा है। फरमाया कि अहला मिनल आसली, शहद से भी ज्यादा मीठा है, शहद से भी ज्यादा मीठा पानी है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हौज कौसर का पानी इंतहा दर्जे का सफेद है, इंतहाई सफेद है। फरमाया कि दूध से ज्यादा सफेद है। और एक हदीस में आता है कि चांदी से भी ज्यादा सफेद है, चांदी से ज्यादा सफेद, दूध से ज्यादा सफेद पानी है हौज का। वो हौज कौसर अल्लाह ताला ने मुझे अता की है। फरमाया कि हौज कौसर पर कियामत के दिन मैं और मेरे सहाबी सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े होंगे और अपनी उम्मत को पानी पिलाएंगे हौज कौसर से। लिहाजा मेरे भाइयों, जो हौज कौसर हैं ये भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसाइस में से हैं। कयामत के दिन जो खसाइस अल्लाह ताला आपको अता फरमाएंगे उनमें से एक खासा शफाअत उज़्मा या शफाअत कुबरा है, और दूसरा खासा हौज कौसर है, और तीसरा खासा मकाम महमूद है। कुरान करीम में यह बात मौजूद है, असा यब आसा का रब्बु का मकाम महमूदा, कि अल्लाह ताला आपको अनकरीब मकाम महमूद अता फरमाएंगे। मकाम महमूद वो मकाम है जहां प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के हक में सफारिश करेंगे, उसे मकाम महमूद कहते हैं। ये अल्लाह ताला ने आपको अता किया है। और इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कयामत के दिन जब नफ़खा सानिया फूंका जाएगा तो सबसे पहले अल्लाह ताला मुझे उठाएगा। अना अव्वलु मन तनशक्कु अन्हुल कबर, फरमाया कि सबसे पहले मुझे उठाया जाएगा और फिर मेरे बाद तमाम इंसानियत को खड़ा किया जाएगा। तो ये प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसाइस हैं। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियात में से, खसाइस में से एक खासा ये भी है कि आलम अरवाह के अंदर तमाम अंबिया से मीसाक लिया गया हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में। वइद अखदल्लाहु मीसाकन नबियीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिम व हिकमा सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिकुन लिमा माअकुम लतुमिनुन बिही व लतनसुरुन। ए अंबियाए किराम की जमात, मैं तुम्हें नबुव्वत और रिसालत अता कर रहा हूँ और मैं तुम्हें किताबें भी अता कर रहा हूँ, लेकिन अगर तुम्हारी नबुव्वत के होते हुए मेरे आखिरी नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो तुम्हें अपनी नबुव्वत छोड़नी होगी, अपनी किताबों को छोड़ना होगा। इसीलिए
और तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम ने इस बात का इकरार किया और इस बात की शहादत दी। इसीलिए हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खुतिमा बिन नबी जून, अल्लाह ताला ने मुझे भेज कर नबुव्वत का खात्मा कर दिया है कि अब क़यामत तक के लिए, क़यामत तक मेरे बाद कोई नबी और रसूल नहीं आएगा। उर्सिलतु इलन नासि काफतन, मुझे अल्लाह ताला ने तमाम इंसानियत की तरफ भेजा है। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अंबिया किराम तशरीफ लाए, कुछ अंबिया तो ऐसे थे जो खास बस्ती की तरफ जो है वो मबूस हुए, और कुछ अंबिया किराम खास मुद्दत तक के लिए मबूस हुए, लेकिन अल्लाह ताला ने हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम इंसानियत के लिए और क़यामत तक के लिए अल्लाह ताला ने मबूस फरमाया और फरमाया कि आपको भेज कर हमने नबुव्वत के सिलसिले को मुनक़ता कर दिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरी मिसाल और बाकी अंबिया की मिसाल एक महल जैसी है, उस शख्स जैसी है, का मसली रजुलिन, एक इंसान जो बेहतरीन किस्म का महल तामीर करते हैं, खूबसूरत महल है, लोग उसके इर्द गिर्द उस महल के और उस घर के चक्कर लगाते हैं और ताज्जुब करते हैं और तारीफी जुमले और कलिमात कहते हैं और कहते हैं कि ये कैसा खूबसूरत घर है। लेकिन उस महल के एक कोने में एक जो है वो ईंट बाकी है, यानी एक ईंट की जगह क्या है मौजूद है, तो लेकिन और लोग तारीफ करते हैं और लोग कहते हैं काश के इस ईंट को भी लगा दिया जाता, इस खाली जगह को भी पुर कर दिया जाता तो कितना अच्छा होता। फरमाया कि नबुव्वत के महल कसरे नबुव्वत पर मैं वो आखिरी ईंट हूं, अल्लाह ताला ने मुझे रख दिया है और मेरे बाद अब क़यामत तक के लिए कसरे नबुव्वत में किसी मजीद ईंट की कोई गुंजाइश नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बेशुमार फरामीन मुकद्दसा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अनल आकिब, मैं आकिब हूं, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, मैं खातमुन नबीजीन हूं, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, मैं तमाम इंसानियत की तरफ भेजा गया हूं, क़यामत तक के लिए कोई नबी और रसूल नहीं आएगा। ये हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसाइस में से है, खसूसियात में से है, ये है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है वो खसाइस। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसाइस में से एक खासियत ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत अफजल तरीन उम्मत है। कुरान करीम का ये फैसला है, वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनु शुहदा अलन्नास, कि हमने तुम्हें अफजल तरीन उम्मत बनाया है ताकि तुम लोगों पर गवाही दो और रसूल तुम्हारे हक में गवाही दे। सुभान अल्लाह। वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसता, वसत का माना अफजल तरीन उम्मत बना दिया, मोतदिल उम्मत बना दिया, एतदार वाली उम्मत बना दिया ताकि तुम लोगों पे गवाही दो और तुम्हारे हक में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही दें। और ये बात कुरान करीम के एक और मकाम पर इन अल्फाज के साथ है, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, कि तुम बेहतरीन और अफजल तरीन उम्मत हो, उखरिजत लिन्नास, तुम्हें लोगों की इसलाह करने के लिए बनाया गया है, भेजा गया है, तअमुरूना बिल मारूफी वतनहूना अनिल मुनकर, तुम्हारा काम क्या है, अच्छाई का हुक्म देना और बुराई से रोकना, यानी मुआशरे की इस्लाह करना, इस्लाह मुआशरा का काम करना, ये तुम्हारी अहम तरीन जिम्मेदारी है। तुम्हारे ऊपर और भी जिम्मेदारियां हैं लेकिन ये तुम्हारे ऊपर अहम तरीन जिम्मेदारी है कि तुमने इस्लाह मुआशरे का काम करना है, मुआशरे की इस्लाह करनी है, बुराइयों का खात्मा करना है और नेकियों का हुक्म देना है। ये भी हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
खसाइस में से है कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को अफजल तरीन उम्मत बना दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसाइस में से एक खासियत यह भी है कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान अता फरमाया। कुरान जो अल्लाह का कलाम है, कुरान जो अजीम तरीन किताब है, कुरान जो सुकून का जरिया है, कुरान जो गमों का, दुखों का और मसायब का जिसके अंदर इलाज है, कुरान जो इत्मीनान का जरिया है, कुरान जो दिलों की बहार है, कुरान जो सीने का नूर है, ये अजीम तरीन किताब यानी ऐसी किताब जिसने तमाम साबका किताबों को मनसूख कर दिया है, कुरान नासिख बन के आया है, ये अल्लाह की अजीम तरीन जो किताब है वो हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली। ये आपकी खासियत है, आपके खसाइस में से है। तो आज के जो आप हजरात के सामने जो बातें रखी गई हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसाइस के हवाले से, उनका इख्तिसार के साथ एक मर्तबा फिर मैं जिक्र कर देता हूँ कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जामे कलिमात अता फरमाए, रोब और दबदबा अता फरमाया, तमाम जमीन को मस्जिद और तहारत का जरिया जो है वो बना दिया, गनीमत के माल को आपके लिए, आपकी उम्मत के लिए हलाल कर दिया गया, शफात उज़्मा और शफात कुबरा का हक मिला, और इसी तरीके से नबुव्वत का खात्मा हुआ कि आप अलैहिस्सलाम के बाद क़यामत तक के लिए कोई नबी और रसूल नहीं आएंगे, और इसी तरह अल्लाह ताला ने तमाम इंसानियत के लिए और क़यामत तक के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया, और इसी तरीके से अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़यामत के दिन मकाम महमूद अता फरमाएंगे, और क़यामत के दिन अल्लाह ताला आपको हौज अता फरमाएंगे, और इसी तरीके से हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में तमाम अंबिया से आलम अरवाह के अंदर मीसाक और आहद लिया गया, और इसी तरीके से अल्लाह ताला ने हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को अफजल तरीन और बेहतर तरीन उम्मत बना दिया, और इसी तरीके से अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजीम तरीन आसमानी किताब यानी कुरान, अल्लाह का कलाम अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया, जिसके एक एक हर्फ पर 10 नेकियां मिलती हैं, जिसके पढ़ने का सवाब, जिसके सुनने का सवाब, जिसकी तिलावत का सवाब, जिसके समझने का जो है वो सवाब, जिसकी हर तरीके से खिदमत करने का अजर व सवाब मिलता है। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत, आपका एहतराम करने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। आज आखिरी बात जो आप हजरात के सामने पेश करना चाहता हूँ वो ये है कि जब भी प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक आए तो आप जो है वो नबी अलैहिस्सलाम पर दरूद और सलाम भेजें। दरूद और सलाम की बरकत से अल्लाह ताला 10 नेकियां अता फरमाते हैं, 10 दराजात बुलंद फरमा देते हैं और 10 गुनाहों को अल्लाह ताला मिटा देते हैं। जब भी प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक लिया जाए तो दरूद पढ़ा जाए, सलाम पढ़ा जाए, और जो नहीं पढ़ता दरूद और सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरी उम्मत का बखील तरीन इंसान है, ऐसा शख्स बखील है जो मेरे नाम लिया जाए लेकिन मेरे ऊपर दरूद और सलाम नहीं जो है वो भेजता या सलाम नहीं पढ़ता। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए, कुरान और हदीस की फहम अता फरमाए, अल्लाह ताला हमारे तमाम सगीरा और कबीरा गुनाह माफ फरमाए, अल्लाह ताला हम सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى
अला खैरी खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।